एक ये है, एक दो खड़ा कर लो। और दो कौन सी है? दो ये खड़ी है। हाँ, एक ये है, ये भी बिकी भी है। एक ये है, ये वाली कितने की बिकी? ये ढाई सौ देते हैं। अच्छा, ठीक है। और ये तीन ये खड़ी है, तीन ये, चार ठीक है। और ये भी बिकी है? ये भी बिक गई, एक ये खड़ी है। ठीक है। ये वाली खोलते नहीं है यार, ये वाइट वाली। वाइट वाली, हाँ, असलान भाई ये वाइट वाली खोल के वाइट वाली, अच्छा, ये भी गिली जगह में। ठीक है, ठीक। ये 7.5 लाख 15 लाख के दो। 15 लाख। बार बार कौन आता है? अंदर बहुत प्यारी है जी। अंदर? अंदर बहुत प्यारी है, व्हाइट ब्लैक। हाँ मौसम, बड़ा मजा सिखाएंगे आपको। हाँ हम भी अब जा सकते हैं। सारे ही अल्लाह का माल, सब प्यारा है। अब राम राम पैर चल बेटा, चल पुत्र, चल पुत्र, चल चल।
माशाल्लाह बहुत प्यारी गाड़ी है यार। मोहसिन इसको आगे कर दो, इसको आगे कर। बच इधर। बड़ा का आदमी माशाल्लाह। पिछले साल ना सारे खोलते हैं, वो वाली गाड़ी थी। ये भी पांडा भी बड़ी ज़बरदस्त दोनों पांडे जोड़ा है ये। वैसे रेट पूछो जरा। अभी इसका नैक नहीं है ना, वो कह रहा है कि रेट का क्या। नैक का था वो, कैसे इधर इधर देखो। हम तो आइटम में आप दाने ले जाते हैं, सारे बाकी बच्चियों लेके जाते हैं। ये बिकी भी है। ये बिकी हुई है बच्चियों। ठीक हो। वो देखो तो रस्सी ये रहा, जिधर मर्जी देखो। ये छोटी है, इसके 3 का डेढ़ चीज वही वो आपको बताएंगे जो बीच में की इसका 9 लाख है, इसका 6 है। ये वाइट वाली के लिए है, इसका 6.5 है, इसका भी 6 है। बड़े घड़ी के उसके 4 है। ऊपर ले लो जगह बाहर निकालो। बच्ची किलो भी कम हो गए। हाँ फिर क्या होगा, किलो भी कम नहीं होनी। 9 मन से जो मर्जी लगा लेना तुम। फिर क्या ये बचेगी अल्लाह की रहमत से, अपने डेरे की बच्ची है ये, तो याद रखिए। अच्छा ये भी वाली तुम की भाई हो। सारी मेरी बच्चियां लगा दी मैंने कहा भाई दो अच्छी लगी। ये बिल्कुल नस्ल है। क्या हुआ? अरे अपनी गाय नहीं खरीदी थी, एक बकरे का मैंने देखा और अपनी गाय के नीचे ना सर। आज जी आपको आज वेड़ों का शौक कराते हैं। वेड़ा देखें ये माशाल्लाह क्या बात है। कितना प्यारा है। ये टक्कर भी मारता है। पता है मुझे, इस तरह के बहुत मस्त। सबसे मस्त वेड़े होते हैं फतेह जंगी। पता है। हाथ लगाओ ना। नहीं मुझे डर लगता है। कुछ भी नहीं कह रहा। नहीं क्यों डर लगता है मुझे। नहीं कुछ कहता। अपनी वाली अच्छी गाय है, ये वाली बहुत मस्त है। शक्ल देखिए उसकी, बैड है ये मत बोलना। फिर क्या हुआ? प्लीज प्लीज पीछे हो। मेरे से डर लगता है, मैं भी तो बैठ रहा हूँ। मेरे से डर लगता है, मैं भी तो बैठ रहा हूँ।